गुड मॉर्निंग भाइयों। अभी देखिए इसमें प्रॉब्लम क्या थी। देखिए कितनी पुरानी मशीन है ये। बिल्कुल पुरानी मशीन है, जेलर के ज़माने की मशीन है ये। तो अब इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है, देखिए कितना तेज ड्रायर मशीन जो है, कितना तेज आवाज़ कर रहा है इसका। अब ये देखिए इसमें प्रॉब्लम आई, मिली क्या थी। इसका जो सील था ये खुल के नीचे गिर गया था। देखिए अब इसका पानी का निकाल देते हैं, ड्रायर का रबड़, इसको निकाल के अब उधर ऊपर जाके इसका कवर खोलते हैं। इसका जब कवर खोल देंगे पूरा, तो अब इसका ड्रम जो है इसको निकाल देते हैं बाहर को। ये निकाल दिया हमने, देखिए अब ये सील जो है इसको साफ करके सील दोबारा वापस फिर लगाना है। ये यहाँ पे रख दिया। अब इसमें सील दो तरह की आती है, एक तो सील चिपकाने वाली आती है और एक सील जो होती है वो टाइट करने वाली आती है। तो नीचे चकनट जैसा रहता है तो उसको टाइट करना पड़ता है। देखिए अभी दिखाता हूँ आपको। ये इसको क्या है, टाइट करना पड़ता है। जब टाइट कर दोगे, बिना खोले तो टाइट होगा ही नहीं, क्योंकि वो ऊपर चढ़ जाती है ना, मशीन के साथ में ऊपर चढ़ जाती है, तो बिना खोले टाइट तो होगा ही नहीं। खोलना तो पड़ेगा ही आपको। फिर उसके बाद में इसको टाइट करना पूरा। टाइट करने के बाद बिल्कुल एकदम टाइट, ढंग से टाइट करना पड़ेगा। अभी तो टाइट नहीं हो रहा, क्योंकि उसमें क्या है ना कि रगड़ रगड़ के वो ख़त्म हो गया, इसकी चूड़ी ख़त्म हो गई है। तो सील टाइट थोड़ा सा दिक्कत की बात है, इसमें दिक्कत होती है, बट सही है, आ जाता टाइट में, हो जाता आराम से। थोड़ा दिक्कत आती है। ये देखिए टाइम तो लगता ही है इसमें टाइट होने में। अब इसमें खड़खड़ खड़खड़ की बहुत ज़्यादा तेज़ आवाज़ आ रही थी, मतलब कि उनका कहना था कि आवाज़, इसमें कपड़ा सुखा ही नहीं सकते थे हम, बिल्कुल ही नहीं सुखा सकते थे इसमें। तो इसीलिए मैंने आया, फिर देखा, मैंने कहा कि ये प्रॉब्लम है। तो इसको फिर मैंने खोल के पूरा खोला, ये देखा आपने, खोला। खोलने के बाद फिर ये टाइट हो गया, देखो।